है पाकिस्तान का बंदर बबलू और ये है हमारे इंडिया का बंदर मूना। दोनों में कीले खाने की दौड़ लग गई। पाकिस्तान का बंदर तेज तेज कीले खाने लगा, वहीं इंडिया का बंदर मजे से जूस पी रहा था और चिल कर रहा था। जैसे ही पाकिस्तान वाला ज्यादा जोश में आया, इंडिया के बंदर ने धमाकेदार एंट्री मारी और सारे कीले एक ही बार में खा लिए। फिर पाकिस्तान का बंदर हार गया और रोने लगा। फिर लाइक और सब्सक्राइब किसी ने नहीं किया।